हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिसिन स्टोरीज चैनल में। आज बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप के बारे में। आइए इस सिरप के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं कि ये कहाँ इस्तेमाल होती है, कैसे काम करती है और इसके लाभ, उपयोग करने के तरीके, खुराक और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप में इस्तेमाल होने वाली सामग्री से। ग्रिलिंटा सिरप में डेक्स्ट्रोमेथर्फन 5 mg, क्लोरफेनेरामाइन 2.5 mg, गुएफेनासिन 50 mg और एमोनियम क्लोराइड 60 mg है, जो फ्रांको इंडिया कंपनी द्वारा बनाया जाता है। तो पहले बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप का उपयोग किन किन समस्याओं में किया जाता है। ग्रिलिंटा सिरप का खांसी, सर्दी, सूखी खांसी, सांस की बीमारियां, नासिका प्रवाह, बहती नाक, दर्दनाक खांसी। ये दवा अन्य उपयोग के लिए भी निर्धारित की जा सकती है। अधिक जानकारी के लिए अपने चिकित्सक से संपर्क करें। अब बात करते हैं ग्रिलिंटा सिरप कैसे काम करती है। ग्रिलिंटा सिरप में डेक्स्ट्रोमेथर्फन एक खांसी को नष्ट करने वाली दवा है, जो मस्तिष्क में खांसी उत्पन्न करने वाली गतिविधि को कम करके खांसी से राहत देती है। अब बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप के साइड इफेक्ट और नुकसान के बारे में। ग्रिलिंटा सिरप का इस्तेमाल करने से आपको कई सारे साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये साइड इफेक्ट आपको हमेशा महसूस नहीं होगा। ग्रिलिंटा सिरप में साइड इफेक्ट होने से आपका मितली, उल्टी, खुजली, रक्तचाप का कम होना, घबराहट, अनिद्रा, पेट दर्द, सिर दर्द हो सकते हैं। जब भी आपको बताए गए साइड इफेक्ट महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आप इस सिरप के साथ कोई अन्य दूसरी दवा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हो सकते हैं कि इसका साइड इफेक्ट बढ़ जाए या फिर इसका प्रभाव कुछ कम हो जाए। अगर इसके इस्तेमाल से ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लें, जैसे कि आपको कोई गंभीर समस्या ना हो। अब बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप के इस्तेमाल में सावधानियां के बारे में। इस दवा का सेवन करने से पहले बोतल को अच्छी तरह से हिलाएं और इसकी सही खुराक का सेवन करने के लिए मापने वाले कप को उपयोग करें। अगर आप अस्थमा से पीड़ित हैं तो इस बारे में अपने डॉक्टर से विशेष रूप से सलाह लें। यदि आप मिर्गी की समस्या से ग्रसित हैं तो इस बारे में अपने डॉक्टर से विशेष रूप से सलाह लें। अगर आपको इसमें मौजूद सामग्री से एलर्जी है तो इसका इस्तेमाल ना करें या फिर डॉक्टर से सलाह लें। स्तनपान और प्रेगनेंसी के समय इस सिरप का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लें। अब बात करेंगे ग्रिलिंटा सिरप की खुराक के बारे में। वयस्कों के लिए इसकी आम खुराक 5 से 10 ml सिरप को रोजाना 2 से 3 बार लिया जाता है। ग्रिलिंटा सिरप की खुराक डॉक्टर द्वारा हर व्यक्ति की आयु, वजन, मानसिक स्थिति, एलर्जी के इतिहास और रोगी की स्वास्थ्य स्थिति के अनुसार तय की जाती है। किसी भी तरह की दवा का सेवन करने से पहले चिकित्सक का परामर्श जरूर लें। मेडिसिन स्टोरीज के द्वारा दवा के बारे में बताई गई जानकारी उपभोक्ता को शिक्षित करने के लिए है। इस वीडियो का यह मतलब नहीं है कि किसी भी दवा को अपने द्वारा उपयोग करें। किसी भी प्रकार की दवा को लेने से पहले चिकित्सक का परामर्श जरूर लें। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखने के लिए।